हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे कि एफएम क्या होता है। आप देख रहे होंगे एफएम लिखा हुआ है। इसका पूरा मतलब होता है फॉलिंग मार्क। अर्थात जब कोई भी रेलगाड़ी यार्ड में अंदर आती है तो गार्ड इस बात का ध्यान रखता है कि रेलगाड़ी का जो अंतिम डब्बा हो, लास्ट व्हीकल, वो इस एफएम के अंदर की ओर होना चाहिए, जिससे कि अन्य गाड़ी से टकराने का खतरा कम हो जाता है। रेलगाड़ी को यार्ड में खड़ी करते समय इस फॉलिंग मार्क का विशेष रूप से ध्यान रखा जाता है और गार्ड द्वारा इंजन के ड्राइवर को बताया जाता है कि आखिरी डिब्बा फॉलिंग मार्क तक पहुंच चुका है। इसके पश्चात ड्राइवर अपनी गाड़ी खड़ी कर सकता है। धन्यवाद दोस्तों।